प्रभावशाली उपाय बताने वाला हूँ, जिसे आप अपने खांसी को मात्र 10 मिनट के अंदर छू मंतर कर सकते हैं। अगर आप अपनी रसोई से शहद और हर्बल टी का उपयोग करके आप अपनी खांसी को जड़ से ख़त्म भी कर सकते हैं और तुरंत यानी कि 10 मिनट के अंदर आप हर्बल टी के माध्यम से और शहद के माध्यम से आप अपने खांसी को 10 मिनट में ख़त्म कर सकते हैं। वह उपयोग कैसे करना है, क्योंकि शहद और हर्बल टी सुनते ही लोग डिस्ट्रॉय भी हो सकते हैं, ख़त्म भी कर सकते हैं, वीडियो को छोड़ भी सकते हैं। मगर मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसका उपयोग कैसे होगा, इसको जानने के लिए आपको मेरे वीडियो के अंत तक रुकना पड़ेगा, जिससे कि आप यह जान सकते हैं कि यह कैसे उपयोगकारी है और कैसे हम इसका उपयोग कर पाएंगे। तो इसके लिए सबसे पहली चीज़ ये है कि शहद आपको लेना है और हर्बल टी लेना है। हर्बल टी अगर आपके पास नहीं है, आपके किचन में उपलब्ध नहीं है, तो आप अपना खुद का हर्बल टी बना सकते हैं। हर्बल टी बनाने के लिए आपको अपनी रसोई से अजवाइन, लौंग, दालचीनी, काली मिर्च, सौंठ, हल्दी, तेज पत्ता, सौंफ और मिश्री का एक एक ही मात्रा में एक मिश्रण बना लेना है। यही आपका एक हर्बल टी तैयार हो जाएगा, जिसको आपको अपने एक बर्तन में लेना है और मिक्स करने के बाद जो पाउडर निकलेगा, उस पाउडर को आपको अपने 1 कप चाय बनाने के लिए 2 चम्मच डाल करके पकाना है। आपको अगर 1 कप चाय बनानी है हर्बल टी, तो आपको 2 कप गर्म पानी लेना है और उसको इतना पकाना है जब तक कि वो 1 कप ना बच जाए। ज्यों ही 1 कप बच जाए, तब आपको उसमें 2 चम्मच शहद डाल करके इतना उसको घुमाना है जब तक वह शहद घुल ना जाए पूरी तरीके से। और आप जो ही ये घुल जाए, तब उसके साथ आप उसको सिप करके यानी कि घुट-घुट करके अगर पीते हैं, तो आपको 100 नहीं 200% 10 मिनट के अंदर खांसी से बहुत ही अच्छा रिलीफ मिलेगा, बहुत ही पावरफुल रिलीफ मिलेगा। यह मैंने खुद भी उपयोग करके देखा है। यह काम क्यों करता है? यह काम इसलिए करता है क्योंकि शहद गले को ढकता है, जलन को राहत देता है और रोगाणुओं पे जितने भी गुण होते हैं उस पे ये काफ़ी गुणरोधी होता है। गर्म तरल पदार्थ को गले से आराम देने का भी काम करता है। आपको हाइड्रेट रखने में भी मदद करता है। दोस्तों, यह ध्यान देने की बहुत ही सख्त ज़रूरत है कि अगर कोई भी बच्चा 1 साल से कम उम्र का है, तो उसको हमें शहद का सेवन नहीं कराना है, क्योंकि शहद यह कहीं न कहीं से प्रॉब्लम भी क्रिएट कर सकता है। तो 1 साल से कम का बच्चा है तो उसको कभी भी ऐसा ना कराएँ। दूसरी चीज़ ये है कि अगर आपको लगातार 1 हफ्ते से ज़्यादा खाँसी आ रही है या काफ़ी लंबे समय से आपको बुखार आ रहा है, तो मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि आप अपने नज़दीकी किसी अच्छे डॉक्टर को दिखाएँ और उससे इस चीज़ का इलाज करें। दोस्तों, अगर आप अपने परिवार के सदस्यों को स्वस्थ बनाना चाहते हैं, स्वस्थ रखना चाहते हैं, तो आप मेरे इस वीडियो को अपने फैमिली मेंबर्स को, अपने मित्र को भेज सकते हैं। और अगर आप ऐसे ही कोई वीडियो या स्वास्थ्य से संबंधित कोई वीडियो मुझसे चाहते हैं, तो आप मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके कह सकते हैं। मैं कोशिश करूँगा कि आपके लिए एक अच्छा सा वीडियो बना सकूँ। थैंक यू दोस्तों।